सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब। मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम सर्दियों के लिए काढ़े की रेसिपी शेयर कीजिए ताकि हम होम रेमेडी घर पर ही बना सकें। आज मैंने बहुत सिंपल सी चीज़ों से और घर में किस तरह हम काढ़ा तैयार करेंगे वो देखेंगे। तो देर न करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले ली है 10 से 12 काली मिर्च साबुत, 2 से 3 लौंग, अदरक ले ली है फ्रेश, गुड़ ले लिया है हमने यहाँ पर और इलायची ले ली है, तुलसी के 4 से 5 पत्ते, 1/4 चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच अजवाइन और 1 गिलास मैंने यहाँ पर पानी का ले लिया है जो कि रूम टेम्परेचर पे है। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे। काढ़ा बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो सबसे पहले हमने इसमें डाल दिया 1 गिलास पानी। अब उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे गुड़, क्योंकि ये जो काढ़ा मैं बना रही हूँ ये स्पेशली बच्चों को ध्यान में रख के बना रही हूँ और गुड़ के वैसे भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। गुड़ में काफ़ी गर्माश होती है। हम इसमें गुड़ डालेंगे ताकि ये मीठा भी हो जाए और बच्चे भी इसे आसानी से ले सकें। उसके बाद तुलसी के पत्तों को तोड़ के हम इसमें डालेंगे, 1/4 चम्मच हल्दी डालेंगे और अजवाइन को इस तरह से दोनों हाथों से क्रश करके हम इसमें डालेंगे। अब हमने 3 से 4 चीज़ें जो ले ली थी वो डाल दी। अब जो दूसरी चीज़ें हैं वो है अदरक, इलायची, काली मिर्च और लौंग। यहाँ पे इन्हें हमने साबुत लिया है, तो पूरी तरह से इन्हें हम साबुत इसमें यूज़ नहीं करेंगे वरना जो इनका बेनिफिट है वो हमें नहीं मिल पाएगा। हम इन्हें हल्का सा दरदरा क्रश करेंगे। ये देखिए हल्का हल्का मैंने मैश कर रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से हमारे काढ़े में रच जाएं और इनका पूरा हमें बेनिफिट हो। तो इन सारी चीज़ों को क्रश करके मैंने अपने काढ़े में इन्हें ऐड कर लिया है। गुड़ हमें बेनिफिट भी देगा और दूसरी बात गुड़ से काढ़े में मिठास भी आ जाएगी, जो कि अच्छा लगेगा। अब हमने सारी चीज़ों को मिला लिया है और 10 से 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो हमारा काढ़ा है उसकी क्वांटिटी आधी ना हो जाए। जब इसकी क्वांटिटी आधी हो जाएगी तो जितनी भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं वो उनका पूरा यूटिलाइज हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं। और एक और बात, यहाँ पे मैंने गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। आप चाहें तो उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम भी रख सकते हैं। एक्चुअली स्पेशली बच्चे इस काढ़े को यूज़ करते ही नहीं हैं, इसलिए इसमें गुड़ की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा रखी है ताकि बच्चे इसे आसानी से पी लें। उसके बाद हम इन्हें ठंडा होने के बाद छान लेंगे और आप इसे सर्व करिए। 2 से 3 दिन तक आप इसे कंज्यूम कर सकते हैं और क्वांटिटी किस हिसाब से बच्चों को देनी है डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है सब, तो आप वहां से देख लीजिएगा। देखा आप सभी ने, हमने घर में ही अवेलेबल कुछ ही चीज़ों से काढ़ा बनाकर तैयार कर लिया है जो कि बच्चों और बड़ों सभी के लिए सूटेबल है। आप इसे अपने घर पर इन सर्दियों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको बेनिफिट हो तो नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर अब मेरी ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो अब मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए बाय।